हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अभी जो आप पेशेंट देख रहे हो सीवियर एनीमिया विथ सीओपीडी पेशेंट है, जिसकी वजह से ये पेशेंट गैस पिन में चला गया है। गैस पिन में मतलब इसका उल्टा सांस हो गया। उल्टा सांस होने के बाद ये पेशेंट के चांसेस बहुत कम हो गए हैं। और ये जो मास्क लगा हुआ है, इस मास्क के थ्रू इसको सिचुएशन को मेंटेन किया जा रहा है, फिर भी ये मेंटेन नहीं हो रहा है और सांस लेने का तरीका ही कुछ अलग दिख रहा है। इसको हम लोग बोलते हैं पेशेंट गैस पिन में है। तो आप गाइस देख सकते हो और मेरे चैनल को और सब्सक्राइब करो।